हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होप यू आर आल्सो वेल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप जानेंगे हमदर्द कंपनी की बनाई हुई नज़ली मेडिसिन। ये मेडिसिन आयुर्वेदिक है और पूरी तरह से हर्बल है और वेज है, इसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। ये मेडिसिन आप किस तरह से यूज़ करेंगे, कितनी इसकी खुराक होगी और किन किन बीमारियों में ये काम आएगी, क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्या क्या इसमें सावधानियाँ बरती जाएंगी, फुल डिटेल्स जानेंगे आप इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को कर दीजिए जल्दी से सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन प्रेस, क्योंकि यहाँ मिलती रहेंगी आपको इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो रोज़ाना। तो सबसे पहले जानेंगे हम नज़ली हमदर्द मेडिसिन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। नज़ली हमदर्द कंपनी की बनाई हुई है। 75 ग्राम की एक छोटी डिब्बी आती है जिसका MRP 135 रुपीज़ के समथिंग होता है और 25% इस पर किसी बड़े स्टोर से लेने पर डिस्काउंट मिल जाता है, तो ये 108 या 10 रुपये के समथिंग आपको ये मिल जाएगी। अब बात करेंगे हम कि ये किन किन रोगों में काम आती है, जैसे नज़ले का हो जाना, नाक बहना, फेफड़ों में बलगम हो जाना या गले में बहुत अधिक बलगम हो जाना। इतना अधिक बलगम हो जाता है कि बच्चा हो या बड़ा हो खड़-खड़ की आवाज़ आती है और सांस लेने में प्रॉब्लम्स होती है। बार-बार खांसी आती है और इस बलगम के जम जाने से सांस की नली में और फेफड़ों में इरिटेशन होता है, जिससे गले में खुजली आती है और बहुत तेज़ खांसी उठती है, जिससे गले में और सीने में दर्द होने लगता है और बच्चों में तो यह भयंकर रूप पैदा कर देती है। तो इन सब बीमारियों में ये मेडिसिन बहुत अच्छा रोल प्ले करती है और इसे लेने से इस जो खांसी होती है, बलगमी खांसी होती है, फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है, सांस की नली में जमा बलगम होता है, बलगम को पिघलाकर पतला करके बाहर करने में बहुत आसानी होती है और गला भी बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है, बलगम दूर हो जाता है, वो सब ठीक हो जाता है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है, क्योंकि ये पूरी तरह से हर्बल है और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों द्वारा बनाई गई है। क्योंकि इसमें मिलाया गया है अकरकरा, ये सूजन को और बलगम को ठीक करता है, सांस की नली में जो बलगम जमा रहता है उसे ये दूर कर देता है। इसमें है चंदन, ये सूजन को दूर करता है और सुगंध को ठीक करता है। जब नज़ले में सुगंध खराब हो जाती है, सांस लेने में कुछ बदबू सी आती है, उसे ये ठीक करती है। इसमें मिलाया गया है केसर, ये फ्री रेडिकल्स जो ब्लड में होते हैं, शरीर में होते हैं, उन्हें बाहर करता है, क्योंकि ये एक एंटीऑक्सीडेंट है और स्ट्रेस को, तनाव को कम करता है, खांसी को ठीक करता है और बलगम को पिघलाकर बाहर करने में बहुत मदद करता है, जिससे आसानी से बलगम बाहर हो जाता है और शरीर के तापमान को भी मेंटेन रखता है। इसमें गन्ना भी मिलाया गया है। गन्ने के बारे में आप जानते हैं, ये भी एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है, शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकाल देता है और एलर्जी को ठीक करता है। इसमें मिलाया गया है खसखस, खसखस यानी पोषक जिसे कहा जाता है, दर्द को ठीक करता है, पोषक चिंता को दूर करता है, नसों में दर्द को ठीक करता है और स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। तो ये थी इसकी जड़ी बूटियाँ जिनसे ये बनाई गई है। अब बात करेंगे हम इसकी खुराक यानी डोजेज के बारे में। इसकी अधिकतम मात्रा 6 ग्राम होती है और खाना खाने के बाद ये 6 ग्राम आप ले सकते हैं। जब खांसी उठे या जब नाक बहती है, नज़ला होता है, तब आप इसे उंगली से चटा दें 6 ग्राम। खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी और बलगम पिघलकर बाहर निकल जाएगा और आप देखेंगे कि 2-3 दिन में ही आपका बलगम बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और नज़ले से आपको बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा। अब बात करेंगे कितने दिनों तक आप इसे ले सकते हैं। इसे आप 7 दिन से आप इसे 10 दिन तक आप इसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि 3 या 4 या 7 दिन में बिल्कुल खांसी और नज़ला बिल्कुल ये ठीक कर देती है। अब बात करेंगे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। वैसे तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता है, क्योंकि ये पूरी तरह से ये हर्बल है और वेज है। इसकी कुछ सावधानियां हैं। सावधानियां में यह है कि यदि किसी को किसी तरह की कोई और बीमारी है और नज़ले, खांसी, कोई और मेडिसिन चल रही है, तो अपने डॉक्टर से बताएं, क्योंकि और मेडिसिन इसके साथ में मिलाकर ना लें। हो सकता है कि किसी और मेडिकल या केमिकल के साथ मिलकर ये रिएक्शन कर जाए। वैसे बिल्कुल सेफ़ है, हर्बल बनाई गई है और इसे हार्ट पेशेंट हो या प्रेग्नेंट महिला हो या किसी भी रोग से कोई पीड़ित है, इसे ले सकता है, क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होगा। वैसे ठीक यही रहेगा कि आप डॉक्टर से इस बारे में ज़रूर आपको सलाह करनी चाहिए इस मेडिसिन के बारे में। तो ये थी जानकारी हमदर्द की बनाई हुई नज़ली मेडिसिन। इसके बारे में जानकारी आपको कैसी लगी, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे और लोग भी इस मेडिसिन का लाभ लेकर अपने स्वास्थ्य को बिल्कुल ठीक रख सकें। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक यू फ्रेंड्स।